والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فيكفئكم بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم. آج کل جو حالات دنیا کے اندر چل رہے ہیں اس پر جب بھی ہمارے تبصرے ہوتے ہیں اور جب ان حالات کے متعلق ہم بیٹھ کر کے گفتگو کرتے ہیں تو ایک نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ یہ ہماری بدعمالیوں کی سزا ہے. ہماری بدعمالیاں ہیں جو اس طرح ہمارے سامنے سزا بن کر کے آ رہی ہیں. اس نتیجے پر پہنچ کر کے بات ختم ہو جاتی ہے اور ہر ایک کے دل کے اندر یہ دائیا پیدا ہوتا ہے, یہ جذبہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ برائیاں ختم ہونی چاہیے, معاشرہ ان برائیوں سے پاک و صاف ہونا چاہیے. یہ ہر ایک کے دل میں یہ جذبہ پیدا ہوتا ہے اور ہونا بھی چاہیے, ہونا بھی چاہیے. اگر یہ جذبہ پیدا نہیں ہوگا تو یہ بالکل ایمان کسی درجے میں بھی موجود نہ ہونے کی دلیل ہے. تو یہ جذبہ پیدا ہوتا ہے کہ بھائی اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہم نے ناراض کر دیا ہے, لہذا یہ حالات ہمارے اوپر آ رہے ہیں. اور عزیز کے انما اعمالکم اعمالکم, تمہارے اعمال تمہارے اوپر حاکم بن کر کے مسلط ہو جائیں, جیسے ہمارے اعمال ہیں اسی طرح کے ہمارے اوپر حکمران مسلط ہو جاتے ہیں. تو ان حالات پر تبصرہ کرتے وقت یہ اس نتیجے پر پہنچنا کہ یہ ہمارے بدعمالیوں کا نتیجہ ہے, یہ بالکل صحیح تجزیہ ہے ہمارا. اور دل کے اندر یہ خیال پیدا ہونا کہ معاشرے کے اندر سے یہ برائیاں ختم ہونی چاہیے, یہ بھی جذبہ اچھا ہے قابل تعریف ہے. لیکن اس سے آگے جب بات کرتے ہیں معاشرے سے برائیوں کو ختم کرنے کی, تو بات یہاں پر آتی ہے کہ سامنے والا آدمی جھوٹ بول رہا ہے اور جھوٹ بولنا بند کر دیں. میرا پڑوسی بےمانہ کر کر کے اس نے بلڈنگ بنا دی ہے, وہ بےمانہ کرنا چھوڑ دیں. میرا دکاندار جو پڑوسی ہے وہ لوگوں کو دھوکہ دے کر کے مال بیچتا ہے, وہ دھوکہ دینا بند کر دیں. فلاں آدمی نماز نہیں پڑھتا, وہ نماز پڑھنی شروع کر دیں. میری اولاد نماز نہیں پڑھتی, نماز پڑھنا شروع کر دیں. یعنی جتنے بھی معاشرے میں افراد اس سے ٹچ ہے سب کے بارے میں وہ احتساب کرتا ہے اور سب کے بارے میں سوچتا ہے کہ یہ لوگ صحیح راستے پر آ جائیں تو حالات صحیح ہو جائیں. اور اپنے بارے میں کبھی منہ ڈال کر گریبان میں نہیں دیکھتے ہیں ہم لوگ کہ ہم کیا کر رہے ہیں, ہم خود کیا کر رہے ہیں. معاشرہ کس چیز کا نام ہے؟ معاشرہ افراد کے مجموعے کا نام ہے. میں مجھ سے اور آپ سے سب سے مل کر ہی تو معاشرہ بنتا ہے, ایک آدمی معاشرہ نہیں ہوتا ہے. معاشرہ ہم سب کے مجموعے کا نام ہے. تو اگر میں یہ سوچتا رہوں کہ سب کے سب صحیح ہو جائیں تو یہ میرے اختیار میں نہیں ہے. اور ہر آدمی اگر یہ سوچتا رہے کہ سب کے سب صحیح ہو جائیں تو وہ کسی کے بھی اختیار میں نہیں ہے, ہے نا؟ یہ ہے کسی کے اختیار میں. لیکن ہر آدمی اگر یہ سوچ لے کہ میں صحیح ہو جاؤں تو وہ سب کے اختیار میں ہے. اور جب میں یہ سوچوں گا, میرے سامنے والا بھی یہ سوچے گا, میرا پڑوسی بھی یہ سوچے گا, میرا دوست بھی یہ سوچے گا, میرے رشتے دار بھی یہ سوچے گا, تو اسی کا نام معاشرہ. ہر آدمی جب یہ سوچے گا کہ میں صحیح ہو جاؤں, میں اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی شریعت کے تابع اپنی زندگی کو کر لوں, ہر آدمی جب یہ سوچے گا تو معاشرہ خود بخود صحیح ہو جائے گا. ایک ہے دوسروں کا احتساب, دوسروں کی زندگیوں کو ناپ کر کے دیکھنا,
दूसरों की जिंदगियों को शरीयत के पैमाने पर तोल करके देखना कि फला आदमी कितना शरीयत का कार कितना शरीयत का पाबंद है, फला आदमी कितनी नमाजें पढ़ता है, फला झूठ नहीं बोलता या बोलता है, फला धोखा देता है या नहीं देता, सारे लोगों को नाप करके देख रहे हैं तो सिर्फ नाप सकते हैं, इससे ज्यादा उसकी जिंदगी में जरा बराबर भी कोई तब्दीली नहीं कर सकते। हाँ, अपने आप को अगर आदमी नाप करके देखे, सुबह से शाम तक मैंने क्या किया है, सुबह से शाम तक की मेरी जिंदगी कैसी गुजरी है, सुबह से शाम तक कितनी मर्तबा झूठ बोला है, सुबह से शाम तक कितनी मर्तबा मैंने लोगों को धोखा दिया है, सुबह से शाम तक कितनी गिबत की है, कितने इल्जाम लगाए हैं, कितनी चुगलियां खाई हैं, कितनी नमाजें जोड़ी हैं, कितना हराम का पेट में भरा है, कितना हराम का कमाया है, कितना फजूल खर्ची किया। अपनी पूरी जिंदगी अपने सुबह से शाम तक का अगर आदमी मुहासबा करे और अपने आदमी एहतसाब करके हिसाब लगा करके देखे अपना, तो उसको पता चलेगा कि हाँ ये भी गलत किया, ये भी गलत किया, ये भी गलत किया, ये भी गलत किया, और अब मुझे ये नहीं करना चाहिए। तो ये इसके इख्तियार में है, ये इसके इख्तियार में है। तो ये अगर अपने इख्तियार वाले काम को करे और हर आदमी करने लगे तो वो आश्रा खुद बहुत सही हो जाए। लेकिन मसला ये है, हम तो दूसरे को तोल करके देखते हैं, हम तो दूसरे को तोल करके देखते हैं कि सामने वाला शरीयत के मेयार पर पूरा उतर रहा है या नहीं, यही सबसे बड़ी खराबी, यही इसीलिए मुआशरा कभी पाक व साफ नहीं होगा। हर आदमी ये समझता है कि भाई मेरे एक से क्या होगा, बस सारे लोग सही हो जाने चाहिए। वही लतीफे के तौर पर एक बात मैं सुनाया करता हूँ, कई बार आप हजरात को भी सुनाई होगी कि एक बादशाह ने अपने वजीर से पूछ लिया कि भाई दुनिया में ईमानदार लोग ज्यादा हैं या बेईमान लोग ज्यादा हैं। तो वजीर ने कहा कि बेईमान लोग ज्यादा हैं। कहा कि इसका क्या सबूत है तुम्हारे पास? तो उसने कहा इसका सबूत आप एक फौज बनवाएंगे किसी ऐसी जगह पर जहाँ बिल्कुल तारीकी हो, तारीकी में हाउस बनवाइए और सारे शहर में ऐलान करा दीजिए कि इसमें हर आदमी रात की तारीकी में एक एक लोटा पानी हो दूध ला कर के डाल दें। अब ये हौज तैयार हो गया और रात की तारीख में ये ऐलान करा दिया गया कि रात को इस हौज में हर आदमी, हर शहरी, हमारे मुल्क हमारे शहर का हर शहरी इसमें एक लोटा पानी दूध ला करके डालेंगे। तो अब जो दूध जैसा था उसने समझा इतने लोग दूध डालेंगे तो मेरा एक लोटा पानी कहाँ दिखेगा उसमें। लेकिन चूंकि बेईमानी ज्यादा थी, हर आदमी यही सोच रहा था कि मेरा एक लोटा पानी कहाँ दिखेगा उसमें। सुबह जब देखा तो उसमें दूध था नहीं, सारा पानी पानी था। हर आदमी ये सोच रहा था कि मेरा एक लोटा पानी कहाँ नजर आएगा इतने दूध में, सब लोग तो दूध डालेंगे। तो वहां सिर्फ क्या था, पानी ही पानी था, दूध का नाम कहीं नहीं था। हर आदमी अगर ये सोचता भाई कोई पानी डाले या ना डाले, भाई मुझे तो बादशाह ने कहा है दूध डालना है, मुझे तो दूध ही डालना है। हर आदमी अगर ये सोच लेता तो वो दूध से भरा हुआ होता, ये इस बात की दलील होती कि हर आदमी ही मानता है। लेकिन आवा कहावा बिगड़ा हुआ है, वहां सारे के सारे लोग बेईमान। तो हम भी इसी तरीके पर हर आदमी ये सोच रहा है कि मैं अकेला अगर बुरा करता रहूंगा तो मुआशरा तो सही हो ही जाएगा। अगर सब लोग सही हो जाएंगे तो फिर क्या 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 कमी रह जाएगी, एक आदमी की तो बुराई चल जाती। हर आदमी अगर यही सोचे तो क्या होगा, हौज में पानी ही पानी मिलेगा, मुआशरा सुधर सही नहीं कर सकता, मुआशरा सुधर नहीं सकता। और हर आदमी ये सोच ले कि मुझे दूध ही डालना है, कोई पानी डालता है तो ये उसका अपना अमल है, तो क्या होगा, मुआशरे के अंदर अपने आप इंखिलाफ पैदा हो जाएगा, अपने आप इंखिलाफ। और हजरात साहबे किराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन की जिंदगियों से हमें यही सबक मिलता है, वो दूसरों की जिंदगियां नहीं नापते थे, वो अपनी जिंदगी नापते, वो अपनी जिंदगी नापते थे। वकील मलाइका हजरत हंजला रज़ी अल्लाह तआला के बारे में कई बार आप हजरात ने सुना हो, ये वो सहाबी है जिसको जो जंग में शहीद हुए हैं और अल्लाह तबारक व तआला ने ये फजीलत इनको अता फरमाई है कि फरिश्तों ने इनको शहीद को जो जिहाद में शहीद होता है उसको गुस्ल नहीं दिया जाता ये मसला, लेकिन इनको गुस्ल दिया और फरिश्तों ने गुस्ल दिया। उसकी वजह क्या थी, ये अपनी अहलिया से बोला, अपने अहलिया से मिले और मिलने के बाद इनके कान में इत्तला, इनके कान तक ये खबर पहुंची कि अल्लाह के रसूल ने
जिहाद के लिए आवाज दी है, तो बस ये बगैर गुस्ल के इसी हालत से निकल गए और वहां जाकर के शहीद हो गए। बहरहाल हजरत तो इनको गसीले मलाइका इनका लकब है, फरिश्तों ने इनको गुस्ल दिया, तो एक फजीलत है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की इत्तेबा का ये जज्बा जिसके अंदर मौजूद है, वो एक मर्तबा हुजूर अलैहिस्सलाम के पास आकर के ये कह रहे मुनाफिक हो गया। अल्लाह कैसी बात कर रहे हो, तुम तो पक्के सच्चे मोमिन हो, तुम अपने आप को मुनाफिक कैसे कह रहे हो? या रसूल अल्लाह, जब आपकी मजलिस में आकर के बैठता हूँ तो दिल की हालत कुछ और होती है, और जब जाकर के दुनियादारी में लग जाता हूँ, बीवी बच्चों में लग जाता हूँ, तो दिल की हालत वो नहीं रहती जो आपकी मजलिस में रहती है। दिल की हालत वो नहीं रहती जो आपकी मजलिस में रहती है, इसलिए तो अंदर कुछ है बाहर कुछ है, तो मुनाफिक कह रहा हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला वसल्लम की तसल्ली के नाम सातन फसातन, ये तो घड़ी घड़ी की बात है, हर वक्त दिल की कैफियत एक जैसी नहीं रह सकती, हर वक्त कभी कैसी रहेगी कभी कैसी रहेगी, इसमें तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला वसल्लम ने उन्हें तसल्ली दी, तुम मोमिन हो और पक्के मोमिन। लेकिन मेरे अर्ज करने का मतलब यह है कि इत्तेबा का ये जज्बा कि इतनी भी तासीर मंजूर नहीं की कि गुस्ल कर ले, इत्तेबा का ये जज्बा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मान, और दिल की कैफियत का एहतसाब ये कि अगर अल्लाह के रसूल के दरबार में दिल की कैफियत दूसरी है और बाल बच्चों में जाकर के दूसरी है, तो एहतसाब ये हो रहा है, हिसाब ये लगाया जा रहा है अपना कि कहीं ये मुनाफिक के नाम ये मुनाफिकत तो नहीं है मेरी, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाकर मिलते हैं। तो हजरात सहाबे किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन की जिंदगी से भी जो हमें सबक मिलता है वो यही मिलता है कि अपना एहतसाब करें, अपना दूसरों की जिंदगियों को तोल करके ना देखें, अपना एहतसाब करें, और यही हमारे इख्तियार में है। अगर अपने अंदर कोई कमी महसूस हो तो उसके अंदर तब्दीली लाने की कोशिश, बस हर वक्त एक ही मसला चल रहा है, चाय की दुकान पर बैठ करके यहाँ वहाँ वहाँ, अरे बड़ा जुल्म कर रहा है, बड़ा ये हो रहा है, बड़े हालात खराब हैं, और भाई आखिर में फिर ये होता है, अरे सब क्या करें, असल में हमारे मदाम आलिया। बहुत अच्छी बात है यहाँ तलक, यहाँ तलक तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अब इन बदामादियों का क्या है, बस सारी दुनिया सुधर जाए, मैं अपनी तरफ कोई तवज्जो ना दूं, तो ये सिर्फ काम अखा के तबकीरे हैं, इससे ज्यादा और कुछ ये खामखा के तबसरे हैं, इससे ज्यादा और कुछ नहीं। यहाँ से तो बल्कि आदमी के अंदर एक जज्बा पैदा होना चाहिए। हजरत जुन्नून मिस्री रहमतुल्लाह है, एक बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं, तो एक मरतबा बारिश नहीं हो रही, लोग गए भाई अल्लाह वाले हैं बुजुर्ग हैं, इस वजह से उनसे जाकर के दुआ करा। तो हजरत जुन्नून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि भाई ये हमारी बदामालियों की वजह से है, और मैं शहर को छोड़कर के निकल जाता हूँ, हो सकता है सारी बदामाली, हो सकता है मेरी नहुसत की वजह से ये बारिश ना हो रही। कौन वो बुजुर्ग जिसमें सारे शहर का सारे इलाके वालों का एतमाद था, उसकी खुद एहतसाबी है, मैं बाहर चला जाता हूँ, हो सकता है फिर मेरे जाने के बाद बारिश हो जाए, अल्लाह तबारक व तआला ने मेरी नहुसत से रोक रखी। एक तो ये कि ये अपने खुद एहतसाबी, और दूसरे इसमें दावत भी थी कि हर आदमी अपने अमाल का जायजा लेकर के निकले, जब अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानियां होती है तो बारिशें रोकती जाती, हर आदमी अपने अमाल का जायजा लेकर के देख ले, जब बदामानियां बढ़ जाती हैं तो आसमान से बारिशें रोक दी जाती है, ये दावत भी थी इसके अंदर। लेकिन उससे पहले खुद एहतसाबी, उससे पहले अपना हिसाब लगाना, अपने आप को देखना था। तो जरूरत इस बात की है कि हर आदमी अपना जायजा ले, और जायजा ले इसी को अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, अलैकुम अनफुसकुम, तुम पर लाजिम है कि अपने आप को दे, ला यज़ुर्रुकुम मन ज़ल्ला इज़ा हदैतुम, अगर तुम सही रास्ते पर हो तो दूसरों की गुमराही तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगी, दूसरों की गुमराही तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगी।
अब इसका ये मतलब भी नहीं है, अगर इसका ये मतलब समझ लें कि हर आदमी अपने अपने घर में बैठ करके बस खुद को सही करने की कोशिश कर ले, इसका मतलब तो अमर बिन मारूफ और नहीं अनिल मुनकर का जो फरीजा है, यानी कि दूसरों को अच्छी बातों को हुक्म देना और बुरी बातों से रोकना, ये भी इस उम्मत के फराइज में दाखिल है, तो इसका मतलब तो ये हो जाएगा तब से अलग हो जाए, नहीं इसका मतलब ये नहीं है। बल्कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला ने इसका मतलब वादह किया है इस तरीके पर कि उन्होंने कहा कि लोग इस आयत को पढ़ते हैं और ये समझते हैं कि बस अपना अपना अमल काफी है, हालांकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर कोई आदमी किसी पर जुल्म होता हुआ देखे और वो उसको रोकने पर कादिर हो और न रोके तो करीब है कि अल्लाह तबारक व तआला ज़ालिम को भी और इस न रोकने वाले को भी अज़ाब के अंदर मुब्तला कर देगा। का मतलब ये है कि तुम अपनी भी कोशिश उस बुराई को खत्म करने की कर लो, दूसरा जिस बुराई के अंदर मुब्तला है उसकी बुराई को अगर वो नमाज नहीं पढ़ रहा उसे समझा लो, अगर वो औलाद है तो उसे मार करके लाओ, अगर वो मातहत है तो उसे जबरदस्ती मस्जिद के अंदर लाओ, यानी जितना तुम कर सकते हो जितना तुम्हारी ताकत है जितना तुम्हारी कुदरत के अंदर है उतना तुम कर लो, अब अगर वो नहीं मानता तो न माने, अब उसका न मानना तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। तो एक हालत तो ये है कि हम अपने आप को भी सही करने की कोशिश करें और अपने मुतअल्लिदीन को भी सही रास्ते पर लाने की कोशिश करें, तो ये तो है असल तरीका असल राह रास्ता। एक रास्ता ये है कि सिर्फ अपने अपने को देखें तो ये अधूरा रास्ता है, ये अधूरा रास्ता है, अपनी इतलाह की कोशिश पहले और फिर मुतअल्लिदीन की इतलाह की भी कोशिश जरूरी है, ये अधूरा रास्ता है, सबसे अपनी अपनी इतलाह की कोशिश ये अधूरा रास्ता है, और कामिल रास्ता ये है कि अपनी भी इतलाह की कोशिश और मुतअल्लिदीन की भी, और ये बिल्कुल गैर जरूरी रास्ता है और बिल्कुल नुकसान देने वाला रास्ता है कि दूसरों की इतला की कोशिश करे आदमी और अपने आप उन बुराइयों को करता रहे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि हदीस है कि एक आदमी को जहन्नम में डाला जाएगा और वहां की गर्मी की वजह से उसकी आंतें फट करके निकल जाएंगी और वो उनके इर्द गिर्द इस तरीके पर चक्कर काट रहा होगा जैसे गधा चक्की के गिर्द घूमता है, देखकर यहाँ तो चक्की नहीं चलती है गधों से लेकिन कोलू चलता हुआ देखा होगा लोगों ने उसके सिंधु, तो वही मिसाल देकर के अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समझाया जो खुद बुरा काम करता रहे और दूसरों को बुराई से रोकता रहे तो उसके अल्लाह तबारक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये मिसाल देकर के समझाया। तो रोकने की कोशिश करने वालों के लिए खास तौर पर वाद करने वालों के लिए इसके अंदर बहुत ही डरने की चीज है कि आदमी अपनी इतलाह की फिक्र न करे और दूसरों की इतलाह का बेड़ा उठाकर के खड़ा हो जाए, दूसरों की इतलाह का झंडा उठाकर के खड़ा हो जाए और अपने आप जिस गलत रास्ते पर चल रहा है चलता रहे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के फरमान लोग उससे पूछेंगे अरे तुम तो बड़ी लंबी लंबी तब्दीलें किया करते थे, तुम तो बड़ी अच्छी अच्छी बातें बताया करते थे, फिर तुम्हारी ये आदत भी हो गई। उन्होंने कहा कि मैं असल में लोगों को तो बताता था लेकिन खुद अमल नहीं, लोगों को बताता था लेकिन खुद अमल नहीं करता था। तो मुआशरे की इतलाह की कोशिश और तड़प दिल के अंदर होना ये अच्छी बात है, लेकिन उससे ज्यादा जरूरी है कि पहले अपनी इतलाह की कोशिश हो और फिर मुआशरे की इतलाह की कोशिश आदमी करे तो इंशाअल्लाह नज़ीर मुआशरे के अंदर काले मुआशरा तश्कील पाएगा और नेकियों का रिवाज हो जाएगा, बुराइयां खत्म हो जाएगी, चाय की दुकान पर बैठ करके तमतीरे करने से कुछ नहीं होगा, दुकानों पर बैठ करके मजलिस आराई से कुछ नहीं होगा, दोस्तों के साथ बैठ करके मजलिस आराइयों में ये बहसें करने से कुछ नहीं होगा, अपने अंदर इंकलाब लाने की कोशिश करनी चाहिए। अल्लाह तआला